Hello friends, welcome to our YouTube channel Engineer's Choice Tutor. Here we are discussing about one of important topic of digital circuits and systems, lecture 1 on K-map. K-map basically is Karnaugh map used to simplify Boolean functions and Boolean expressions. First, we have to discuss about why we fill K-map in gray codes. Friends, just remember, we have to fill K-map in gray codes because gray codes provides only a single bit change, and that's why pairing will be easy in K-map. And because of K-map, we can simplify any Boolean function and Boolean expression. So, first of all, we have to discuss about conversion of binary codes to gray codes. Here we are taking 3-bit binary code and here we are converting binary to gray. Let's take an example of 010, and it is given in binary, and if we have to convert it into gray, then 0 as it is, then XORing of 0 and 1 which gives 1, and again XORing of 1 and 0 which gives 1. Like this, first of all, we have to convert 000 into G2, G1, Z0, that is 0. XORing of 00 gives 0, and XORing of 00 again gives 0. Now, 0 same, XORing of 00, 0, XORing of 01, 1, 0, 1, 1. 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, and 1, 0, 0. Now just check in binary code. Here we get a single bit change. Here we get 2-bit change. Here we get 1-bit. Here all 3 bits are changed. Here 1 bit change, again 1, 2 bit change and 1 bit change. But in gray codes, 1 bit change, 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 1 bit change and 1 bit change. So friends, यहाँ देखने वाली बात यह है कि हमें हर एक बिट के अंदर सिर्फ सिंगल बिट चेंज मिल रहा है, इसलिए हम ग्रे कोड्स को प्रेफर करते हैं के मैप को फिल करने के लिए। तो आइए हम शुरू करते हैं के मैप। बेसिकली तीन टाइप के मैप्स हम पढ़ेंगे। पहला हम पढ़ेंगे 2-वेरिएबल के मैप, दूसरा हम पढ़ेंगे 3-वेरिएबल के मैप और तीसरा हम पढ़ेंगे 4-वेरिएबल के मैप। चलिए फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले 2-वेरिएबल के मैप। चलिए 2-वेरिएबल के मैप, 2-वेरिएबल के मैप की यदि हम बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें नंबर ऑफ सेल्स की। सो द नंबर ऑफ सेल्स हियर इज 2 टू द पावर n, द फॉर्मूला ऑफ नंबर ऑफ सेल्स हियर इज 2 टू द पावर n, वेयर n इज द नंबर ऑफ
variables. For two variable kmap, here we have n is equal to 2, then the number of cells here is 2 to the power 2, that is 4. So the designing of two variable kmap is like this. Here we have variable A, here we have variable B. Here we take 0 and a single bit change in 0 provides 1. Again here we take 0 and single bit change in 0 provides 1. Remember, we have to fill all kmaps in gray codes. So basically the decimal value of 00 gives 0 here, decimal value of 01 gives 1 here, decimal value of 10 gives 2 here, and decimal value of 11 is gives 3 here. Now we can write it as A bar and A, we can write it as B bar and B. So here we are filling kmap in SOP form. SOP means sum of product form. So suppose we have kmap and we have given these two, A bar A, B bar B. तो यहाँ पर हम दोस्तों इसको इस तरीके से पेयर कर सकते हैं, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि पेयरिंग को इजी करने के लिए, पेयरिंग को नॉर्मल करने के लिए, और पेयरिंग से ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट्स आने के लिए हम के मैप को ग्रे कोड्स में फिल करते हैं. तो यहाँ पर यदि मैं के मैप का आंसर आपसे पूछूँ, वेरिएबल ए बी इज अ फंक्शन ऑफ वाई, और कॉमन यदि मैं पूछूं आपसे, तो यहां पर देखिए आप ए बार और ए ये वेरिएबल चेंज हो रहे हैं 0 और 1 में, तो ये कॉमन नहीं आ सकता, और इस पेयर का आंसर यहां से हो जाता है बी बार. एक और एग्जांपल लेते हैं हम दोस्तों, वेरिएबल ए बी. देखिए अब इस एग्जांपल की बात करूं तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि जो हम पेयरिंग करेंगे वो कभी भी तिरछे में नहीं करेंगे. हमेशा हमें ये देखना है कि हमारी पेयरिंग एडजेसेंट सेल्स के साथ हो. जैसे कि इस वाले सेल की पेयरिंग इसके साथ हो सकती है, और इस वाले सेल की पेयरिंग इसके साथ हो सकती है, इस वाले सेल की पेयरिंग कभी भी इसके साथ नहीं हो सकती. इसलिए कभी भी मैं देखूं इस वाले सेल की जिसमें ये वन है, इसके एडजेसेंट सेल या तो फिर ये होगा या फिर ये होगा, ये कभी नहीं हो सकता. तो इस केस में ये दोनों हम पेयर नहीं कर सकते, इसलिए इसे हम इंडिविजुअल छोड़ देते हैं. तो ए बार ए, बी बार बी, तो यहाँ से ये फंक्शन वाई ऑफ ए बी जो निकल कर आएगा वो आएगा ए बार बी बार प्लस ए बी. कभी कभी हमें इस तरीके से भी लिखा हुआ मिलता है, इस तरीके से भी क्वेश्चन मिलता है, सिग्मा एम 0 1 2. यदि इस तरीके से आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, टू वेरिएबल के मैप पे ही हमको समझ में आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो ही वेरिएबल गिवन है ए और बी. सिग्मा एम का मतलब होता है हमें जो फंक्शन दिया है वो एस ओ पी में दिया है. एस ओ पी फॉर्म मतलब ये वाला फॉर्म जिसमें सम ऑफ प्रोडक्ट, ध्यान दीजिएगा, सम ऑफ प्रोडक्ट, एस ओ पी फॉर्म. अभी आपको हम बताएंगे कि पी ओ एस फॉर्म में भी इसको कैसे लिख सकते हैं, प्रोडक्ट ऑफ सम फॉर्म में. अभी हम एक एग्जांपल ले रहे हैं, वाई फंक्शन ऑफ ए बी इज इक्वल टू सिग्मा एम 0 1 2.
ए बार ए बी बार बी। देखिए मैंने आपको बताया था कि आपकी जो डेसिमल लोकेशंस हैं वो यहाँ पर गिवन है, तो ज़ीरो में आपको एक वन फिल करना है, वन में आपको एक वन फिल करना है और टू में आपको एक वन फिल करना है। ये डेसिमल लोकेशन की बात है। और याद रखिए दोस्तों ये एसओपी फॉर्म है, सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म, इसमें हम वन की फिलिंग करते हैं और यदि पीओएस फॉर्म गिवन होता है तो उसमें हम जीरो की फिलिंग करते हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें इस सेल का ये एडजेसेंट सेल है और इस सेल का ये भी एडजेसेंट सेल है, तो सबसे पहले तो हम इसको पेयर करेंगे और इस सेल का ये भी एडजेसेंट सेल है और यहाँ पर भी वन है और पेयर की पॉसिबिलिटी है तो हम पेयर बनाएंगे, उसको सिंगल नहीं छोड़ेंगे। यदि पेयर की पॉसिबिलिटी नहीं होगी तो हम उसे सिंगल छोड़ेंगे और उस सिंगल को इस तरीके से लिख देंगे जैसा कि मैंने इस क्वेश्चन में आपको बताया था। चलिए तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि इस वाले वन की पेयरिंग हमने इसके साथ कर दी, फिर इसके साथ क्यों कर दी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं किसी भी पेयर को बनाने के लिए जरूरत यह है कि आपका कम से कम एक वन जो आप फिल किया है इसके अंदर वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, स्वतंत्र होना चाहिए। तो देखिए इस वाले पेयर के लिए यदि मैं पेयर वन की बात करूं, इस वाले पेयर के लिए यदि मैं पेयर वन की बात करूं तो यहां पर इस वाले पेयर को बनाने के लिए अभी ये दोनों ही वन इंडिपेंडेंट थे, पर जैसे ही मैंने पेयर टू बनाया, पेयर टू बनाया, तो इस पेयर टू के लिए अब आप ये देखिए कि ये वाला वन इंडिपेंडेंट है इसलिए ये पेयर पॉसिबल हुआ। और इस वाले पेयर को बनाने के बाद भी अभी भी इस वाले पेयर के लिए, पेयर वन के लिए ये वाला वन इंडिपेंडेंट है जिसकी वजह से ये पेयर भी संभव हो पाया। तो हमारा आंसर क्या आया सर, दो पेयर। तो वाई ए बी इज इक्वल टू, अब देखिए यहां से आपका जो ये पेयर बना है इसमें बी बार और बी चेंज हो रहे हैं जीरो और वन में, इसलिए ये यहां से कुछ भी कॉमन आपका नहीं आ पाएगा। तो अब देखते हैं इस वाले पेयर के लिए आंसर क्या निकल के आ रहा है। तो इस वाले पेयर के लिए, पेयर वन के लिए हमारा आंसर निकल के आ रहा है ए बार प्लस, इस वाले पेयर के लिए हमारा आंसर देखिए ए में कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है क्योंकि ए चेंज हो रहा है जीरो वन में, तो इस वाले पेयर के लिए हमारा आंसर आ रहा है बी बार। तो हमारा आंसर हो जाता है यहां से ए बार प्लस बी बार। थैंक यू गाइस। Please like, share and subscribe our channel and put some suggestions in comment box and don't forget to press the bell icon for further notifications. Thank you.